हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू विंध्यवासिनी एकेडमी। अगर आप साइंस फील्ड से हैं और रिसर्च फील्ड में इंटरेस्टेड हैं तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है। ये वीडियो बेसिकली इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए होने वाली है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नेम ऑफ रिसर्च पोस्ट, कितनी वैकेंसीज अवेलेबल हैं, असेंशियल क्वालिफिकेशन क्या होगी, सैलरी क्या प्रोवाइड की जाएंगी, ये आपका रिसर्च पोस्ट कहाँ पे अवेलेबल है, इन सारी डिटेल्स के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर अभी तक आपने इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को आप लाइक, फॉलो एंड सब्सक्राइब कर दीजिए एंड अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर कर दीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म है 23 मई 2025। कैंडिडेट्स हाउ टू अप्लाई, इस पोस्ट के लिए आपको अप्लाई कैसे करना है। एप्लीकेशन फॉर्म आपको एक प्लेन पेपर पे अपना नाम, परमानेंट एड्रेस, कोरेस्पॉन्डेंस एड्रेस, नेम ऑफ द फादर, मदर, टेलीफोन नंबर एंड द ईमेल एड्रेस, उसके साथ ही आपको अपनी एजुकेशनल कैरियर स्टार्टिंग फ्रॉम हाई स्कूल ऑनवर्ड्स, सेल्फ अटेस्टेड कॉपी, जितनी भी आपकी मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट है उनके साथ आपको प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर पीआई को आपको या तो पोस्ट करना है या फिर ईमेल करना है बिफोर 23 मई 2025। आपको एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई कैसे करना है। आपको एक प्लेन पेपर पे अपना नाम, एड्रेस, कोरेस्पॉन्डेंस एड्रेस, फादर्स नेम, मदर्स नेम, टेलीफोन नंबर, ईमेल एड्रेस अलॉन्ग विद सारे आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, मार्कशीट, सर्टिफिकेट अटैच करके आपको पीआई को या तो मेल करना है या फिर पोस्ट करना है। चलिए आगे देखते हैं। आपका रिसर्च पोस्ट का नाम क्या है। आपके रिसर्च पोस्ट का नाम है रिसर्च एसोसिएट, RA। किसके लिए है? इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के लिए। नंबर ऑफ पोजीशंस कितनी अवेलेबल है? 1। ड्यूरेशन ऑफ द प्रोजेक्ट कितना रहेगा? 3 years। सैलरी आपको प्रोवाइड की जाएगी 67,000 प्लस 18% HRA फॉर द फर्स्ट 3 years। आइए अब देखते हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या रहेगी। आपको PhD चाहिए इन इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग एंड और हैविंग 3 years ऑफ रिसर्च एक्सपीरियंस और टीचिंग एक्सपीरियंस और डिजाइन और डेवलपमेंट एक्सपीरियंस आफ्टर ME और MTech with at least 1 research paper in Science Citation Index Journal। या तो आपके पास PhD डिग्री होनी चाहिए इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में, या फिर आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री लाइक ME MTech होना चाहिए। उसके साथ ही आपको 3 years का रिसर्च एक्सपीरियंस होना चाहिए एंड आपका एक रिसर्च पेपर पब्लिश होना चाहिए। आपको एक्सपीरियंस चाहिए इन द एरिया ऑफ वैक्यूम, इलेक्ट्रॉनिक, हाई पावर, माइक्रोवेव सोर्स एंड एम्पलीफायर इज डिजायरेबल। मैक्सिमम एज लिमिट होनी चाहिए आपकी 35 years। अब हम सेकेंड पोजीशन के बारे में बात करते हैं। सेकेंड पोजीशन आपकी अवेलेबल है फॉर द पोस्ट ऑफ सीनियर रिसर्च फेलो SRF इन इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग। नंबर ऑफ पोजीशंस कितनी अवेलेबल है? पोजीशंस अवेलेबल है आपकी 3 पोजीशंस। ड्यूरेशन ऑफ द प्रोजेक्ट रहेगा 3 years। सैलरी आपको प्रोवाइड की जाएगी 42,000 प्लस 18% HRA। आइए जानते हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में। एसेंशियल क्वालिफिकेशन रहेगी आपकी BE या फिर BTech इन इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग विद फर्स्ट डिवीजन एंड हैविंग वैलिड गेट या फिर नेट स्कोर। आपके पास BE BTech इन इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग होना चाहिए। उसके साथ ही आपके पास नेट या फिर गेट का स्कोर कार्ड होना चाहिए। अगर आपके पास ये नहीं है तो आपके पास होना चाहिए ME MTech इन RF एंड माइक्रोवेव इंजीनियरिंग, अप्लाइड इलेक्ट्रॉनिक्स विद फर्स्ट डिवीजन इन एट ग्रेजुएट एंड पोस्ट ग्रेजुएट अलॉन्ग विद द गेट क्वालिफिकेशन। अगर आपके पास BE BTech इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में नहीं है तो आपके पास ME MTech होना चाहिए इन RF एंड माइक्रोवेव इंजीनियरिंग अलॉन्ग विद आपके पास होना चाहिए गेट क्वालिफिकेशन।
एक्सपीरियंस चाहिए आपको 2 years ऑफ एक्सपीरियंस एज JRF in the field of RF and microwave engineering and related field is mandatory. ये mandatory है आपके लिए. अपर एज लिमिट होना चाहिए आपके पास 32 years. नेक्स्ट पोजीशन की बात करते हैं. नेक्स्ट पोजीशन आपका अवेलेबल है फॉर जूनियर रिसर्च फेलो JRF इन इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग. नंबर ऑफ पोजीशंस अवेलेबल है 1. ड्यूरेशन ऑफ द प्रोजेक्ट रहेगा 3 years. सैलरी प्रोवाइड की जाएगी आपको 37,000 प्लस 18% HRA. आइए जानते हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में. एसेंशियल क्वालिफिकेशन है BE BTech किसमें इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में. इसके साथ ही आपके पास वैलिड नेट या फिर गेट स्कोर कार्ड होना चाहिए. अगर आपके पास BE BTech नहीं है इलेक्ट्रॉनिक्स में तो आपके पास ME या फिर MTech होना चाहिए इन RF एंड माइक्रोवेव इंजीनियरिंग applied electronics along with gate qualification. Experience in the area of RF and microwave engineering and related field is desirable. Maximum age limit होना चाहिए आपके पास 28 years. ये पोजीशन आपकी अवेलेबल कहाँ है? ये पोजीशन आपकी अवेलेबल है Indian Institute of Technology IIT BHU वाराणसी इन द डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग. ये प्रोजेक्ट है आपका प्रोजेक्ट ऑन डिजाइन ऑफ S and X बैंड हाई पावर माइक्रोवेव सोर्स बैकवर्ड वेव ऑसिलेटर्स. The detailed notification is attached in our description box. If you like our video, please like, share and subscribe. Please don't forget to press the bell icon to get the latest update. Thank you for watching.